for today. That will be the mouse my gift. I'm just going that you have here lies in the middle part of Cherrapunji. So yahan par ek gufa hai. So this cave that we have here is a natural cave which has been formed from the stalactites and stalagmite rocks. So when you'll be inside the cave, you'll be seeing formation of rocks. So the formation of rocks which are on the upper part of the cave will be the stalactite rocks, and on the lower part will be the stalagmite rocks. Okay? And the cave is about 150 meters long, and it has both an entry and exit point. So you'll be entering from the front side of the cave and exiting at the back side of the cave. And please do not carry any kind of heavy bags inside. Especially, and there is also one more thing. If you have any kind of knee problem, back problem, especially breathing problem, you're not suggested to go in. Because there are some narrow parts inside the cave where you'll have to bend, you have to crawl. Literally crawl and then go inside. Okay? So for those with any kind of breathing problem, it will be a little bit of problem because there is less oxygen inside the cave. But for the rest of you, you can go. But if you still want to see the cave, you can still see it from outside. At least go 5 meters of the cave and come back. So for those who doesn't have any kind of problem, you can go all the way in and come back. But do not carry bags, big bags. तो ये केव्स में अभी हम जा रहे हैं. क्या है केव्स? लाइम्स भी उसमें है, लाइमस्टोन का केव भी है. इसको पोस्ट करके पढ़ लेना. तो अंदर केव में जाने के लिए यहाँ से ऐसे सीढ़ी चढ़ के ऊपर जाना पड़ता है, और ये पूरा जंगल में ऐसे सब इस तरह आप देख सकते हो. तो ये चारों तरफ इस तरह जंगल है. तो इस तरह से एंट्रेंस है क्यों में जाने के लिए. काफ़ी लंबी क्यों है, अंदर से क्राउड करके जाना पड़ेगा ऐसा भी बोला है. अगर सांस की प्रॉब्लम वगैरह हो तो ना जाए ऐसा बोला गया है. अब शायद अंदर में इतना दिखाई नहीं देगा तो मोबाइल से शूट करता हूँ. चलो यार, तुम यार नहीं पहले आ गए हमारे अपने जुड़े ले लो, नहीं तो आकर थोड़ा रास्ता आप ये दिल्ली डब करा कर जन आओ पसों मत नहीं आवाज. हाँ, इस तरह जगह है, छोटी छोटी जगहों में से निकलना पड़ता है क्रॉल करके. जो जमीन हो ये खाड़ो से दे दो. ओके, इस तरह है, और ऊपर से पानी भी रिस रहा है. यहाँ कुछ बड़ी जगह आई. माथू ऊंचा कर सकते, बीच बीच में लाइटें तो रखी गई है. बीच में इस तरह लाइट लगाई गई है. इस तरह चुना पत्थर से क्यों बनी है. बस ऐसी छोटी छोटी जगहों में से निकलना होता है. अस्त्री जो साचव जो
આથી લસરા છો સાચવજો હા આથી લસરી ના જાય અરે બધું એ રહેવાનું આઈ જાવ આઈ જાવ લસરી ના જવાય ખાસું જો લપસી ના જવાય રિંકુ અને આશીષ જરૂરી છે જરૂરી છે ધક્કો મારવાનો અમે ધીમે ધીમે એક હાથમાં કવર હતું ખાલી ધાર પર પગને મૂકશો લસરી જશે ઉભા રહો ઉભા રહેજો આમાં પણ નહીં આવતું ઠીક આવશે ના ના કેવું છોટી છોટી જગ્યાઓ માં નીકળના પડતા હે ક્રોલ કરકે ઇતના છોટી જગ્યા માંથી જાના હે અરે તું મારો હાથ પકડી આવે ને આમ નીચું જોઈને છોટી છોટી જગ્યાઓ આપ દેખ સકતે હો ઇસ તરહ કેવું મેં જો મને દિખાય ઓર લાઇમ લાઇમ સ્ટોન સે યે જો કે પાણી જો રિસ્તા હૈ ઉસસે હી બંધા જાતા હૈ અભી યહાં લાઇટ લગાઈએ યહાં સે અભી એક્ઝિટ હૈ और इस तरह अगर देख पा रहे हो छोटे छोटे जगह से जाना होता है एकदम छोटा अगर आपको दिखाई दे तो वहाँ बस एक बिंदु जैसा दिखाई देगा वहाँ तो क्रॉल करके जाना होता है लेकिन ना जाते हुए यहाँ से हम एग्जिट हो रहे हैं क्योंकि मैं मोटा हूँ और मैं फंस जाऊँगा तो मैं वहाँ नहीं जाऊँगा और ये आ गए बाहर तो ये रहा यहाँ से मैं बाहर निकला हूँ ये स्टोन्स अरे तो वैसे अंदर बहुत है वहाँ से आ सकते हो हमने शॉर्ट में मैंने लंबा नहीं गया और यहाँ से आ गया मैं तो मैंने वहाँ से एग्ज़िट कर ली थी आगे से आता तो यहाँ है ये एक और क्यू है और क्यों नहीं वही क्यू है अंदर से जो आया जाता है जो पूरा घूम के आओगे तो यहाँ से आया जाएगा ये
जो मैंने बताया था एकदम शंकरी है, यहाँ से जा नहीं सकते, यानी जा सकते हैं लेकिन मैं नहीं जा सकता हूँ यहाँ से। आप देख सकते हो इस तरह से जाना है। यहाँ से ये आप देख पा रहे हो ना, नीचे से स्क्रॉल करके जाना पड़ेगा यहाँ से, यहाँ से, जो कि मैं नहीं जा पाऊंगा। देख रहे हो ना, बस देखिए, आओ आओ एक एक जगह आओ, एक गाड़ी जो हो जाए जो जावा मटे तो से तो बता ना जाए ना, ये देखिए, ये आप जो देख रहे हैं ऊपर वो पूरा लाइमस्टोन से बना है, पानी रिस रिस के लाइमस्टोन से इस तरह की गुफाएं बनी है। ये देख सकते हैं आप, आओ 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 जोवा माटे, आओ जोवा माटे, वहां से आओ એટલે ખબર પડશે। તમે ફસે જાય વાવ હોય તો પછી નહીં નહીં જવાય જવાય મરાઠી પણ જવાય। तो केव से अभी हम बाहर निकले हैं, जाते आगे देखते कहाँ अभी जाना है या फिर यहाँ लंच करना है, फिक्स नहीं है, पूरा ऐसे जंगल ही है, जंगल में केव है ये सालों पुरानी, अभी टूरिस्ट प्लेस हो गया है। और सेकंड केव यहाँ से जा सकते हैं, सेकंड क्यों यहाँ से जा, यहाँ लोकल ड्रेसिंग ट्रेडिशनल ड्रेस जो होता है वो पहन के यहाँ पिक्चर खींचा सकते हैं अलग अलग जगह पे, जैसे कि वहाँ खींचा रहे, ये देखिए। और ये है यहाँ से एग्जिट, से चलवाना ये आशिया, इतनी सी हंसी इतनी सी खुशी। एक मशहूर पॉइंट हमारा आया जो कि चेरापुंजी का एक मशहूर पॉइंट है, सेवन सिस्टर वाटरफॉल, जो कि सात वाटरफॉल है जो ऊंचाई से वो गिरते हैं, लेकिन वो सिर्फ मानसून में दिखाई देता है। और अभी तो नवंबर महीना था, एंड था, तो हम देख नहीं पाए, तो वहां से हमने आगे चल दिया। और आगे हमारा एक दूसरा पॉइंट आता है, वो आपको दिखाते अपने अगले व्लॉग में, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो गई है। तो देखेंगे हम अगले भाग में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो एक लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, बने रहिएगा अगले वीडियो में हमारे साथ।